नंबर लग रही है भाई साहब, एक नंबर। सो हे गाइस, दिस इज़ अंकित खटाना। और जो आज का वीडियो का कंटेंट है, बेसिकली मैं अपना मोटो व्लॉगिंग सेटअप है उसका टेस्ट ले रहा हूँ। लाइक इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है वो कैसी है एंड वीडियो क्वालिटी है वो कैसी है। सो बने रहिए, वीडियो एंड तक देखिए। अभी हम एसएस प्लाज़ा के नियर है और भाई 10 बज चुके हैं पूरे। मेरा ऑफिस का टाइम 10 बजे का ही है। तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी पहुंचेंगे हम। आज थोड़ा लेट इसलिए होगा कि वही मोटो ब्लॉगिंग के चक्कर में ही सारा सेटअप कराया मैंने, तो यार इट विल टेक सम टाइम ना। टाइम तो लेती ही है चीज़ें, बट एनीवेज जो होता है अच्छे के लिए होता है और हम भी अच्छा ही कर रहे हैं। धीरे धीरे चीज़ें अब धीरे धीरे चलो भैया थोड़ा इसको भगा लेते हैं। अब बहुत होगी मटर कश्ती। सो गाइज, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि मेरा सिर्फ एक छोटा सा ही पर्पज़ था इसकी ऑडियो क्वालिटी एंड वीडियो क्वालिटी चेक करने का। सो इट वुड बी लाइक अ टेस्ट राइड फॉर मोटो व्लॉगिंग। और अभी बस मैं 2 मिनट की दूरी पर ही हूँ अपनी ऑफिस के लिए। ओके, ग्रीन हो चुकी है। तो अब इसकी डेली तो नहीं, वीक में पक्का मैं ट्राई करूँगा कि वीक में 2 वीडियोस दूँ, बट एक वीडियो तो कंफर्म है मेरी। भले मोटो व्लॉगिंग हो, मॉडिफिकेशंस की हो, या फिर साइकिलिंग रिलेटेड हो, या फिर कोई भी वीडियो हो। मैं बीटीएस की वीडियोस भी लाऊंगा बहुत जल्दी। सो बस सपोर्ट करते रहिए। आई जस्ट रीच्ड माय ऑफिस। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। आई डोंट नो आपको पसंद आई होगी या नहीं। जस्ट ये मेरे पर्पज़ के लिए थी कि ऑडियो क्वालिटी कैसी होती है। सो प्लीज़ कमेंट करके मुझे पक्का बताना कि ऑडियो क्वालिटी कैसी है इसकी एंड वीडियो क्वालिटी कैसी है। अगर अच्छी होएगी तो मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लाऊंगा। ओवरऑल क्या मेरा एक्सपीरियंस रहेगा एंड एवरीथिंग आई विल शेयर विद यू गाइज। So stay tuned and thank you so much for watching.